नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम आपको घर में आसान सा काढ़ा बनाने की रेसिपी बताने जा रहे हैं, जो आपको सर्दी, खांसी और जुकाम में राहत दिलाने में मदद करेगी। सर्दी, खांसी और जुकाम हर मौसम में होने वाली एक आम समस्या है, लेकिन चिंता मत कीजिए। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा काढ़ा जो आपकी इन समस्याओं को जड़ से ख़त्म कर देगा। ये काढ़ा ना सिर्फ असरदार है, बल्कि इसे बनाना भी बहुत आसान है। चलिए जानते हैं इस काढ़े को बनाने के लिए हमें क्या क्या सामग्री चाहिए। सबसे पहले तुलसी के 8 से 10 पत्ते, अदरक का एक छोटा टुकड़ा, दालचीनी का एक छोटा टुकड़ा, काली मिर्च 5 से 6 दाने, लौंग 3 से 4, गुड़ या शहद स्वाद अनुसार, पानी 2 कप। चलिए जानते हैं इस काढ़े को बनाने की विधि को। सबसे पहले एक पैन में 2 कप पानी डालें। अब उसमें तुलसी के पत्ते, अदरक कद्दूकस किया हुआ हो, काली मिर्च, दालचीनी और लौंग डाल दें। इसे मध्यम आंच पर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो गैस बंद कर दीजिए। अब इसे छानकर कप में डालें और स्वाद अनुसार शहद या गुड़ मिलाएं। काढ़ा पीने का तरीका और फ़ायदे। ये काढ़ा दिन में 2 बार पिएं, सुबह और रात को। ये गले की खराश को दूर करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और शरीर को अंदर से गर्म रखता है। ये सर्दी, खांसी और जुकाम को जल्दी ठीक करने में मदद करता है। सावधानियाँ। ये काढ़ा गर्भवती महिलाएं और छोटे बच्चे डॉक्टर्स की सलाह से ही पिएं। यदि आप किसी दवा का सेवन कर रहे हैं तो काढ़ा पीने से पहले डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप हेल्दी टिप्स और रेसिपी से जुड़े रहें। तब तक स्वस्थ रहें, खुश रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।